नया टाइमिंग चेन भी डलवाया था। हेलो गाइस, मैं छोटू बाइक पॉइंट खजूली से, और ये मेरे पास है हीरो स्प्लेंडर प्रो बाइक। चाहे आपके पास स्प्लेंडर प्रो है या फिर स्प्लेंडर प्लस है या स्प्लेंडर ओल्ड मॉडल है, BS3 है, BS4 है या फिर BS6 है, इन सब में देखते हैं कि बाइक ऑलमोस्ट 30 से 35,000 किलोमीटर चल जाता है। उसके बाद टाइमिंग चेन का एक अजीब सा झरझर का साउंड आता है। और मैं यहाँ पे इग्निशन ऑन करके आप लोगों को थोड़ा साउंड सुना, देखिए अभी बाइक को स्टार्ट किया, टाइमिंग चेन से देखिए किस तरह से झरझर का साउंड आ रहा है, जबकि इस बाइक में ब्रांड न्यू टाइमिंग चेन ऐड है। अभी आप लोग देख लिए कि इंजन से किस तरह से झरझर झरझर का काफी ज्यादा नॉइज आ रहा है। तो अगर ऐसा नॉइज आप लोग के बाइक में आ रहा है तो आप लोग को समझ जाना कि बाइक का टाइमिंग चेन ढीला हो गया है। बट कभी कभी ऐसा बहुत सिचुएशन आता है कि टाइमिंग चेन ढीला नहीं रहता है, फिर भी इस तरह का साउंड आते रहता है। तो वो साउंड आते रहता है पुश रॉड पंप का, लेकिन इस तरह का साउंड आ रहा है तो सबसे फर्स्ट आपके बाइक में टेस्टिंग करना है, वो है बाइक का इंजन ऑयल का लेवल। तो अभी चलिए फटाफट से मैं यहाँ से इंजन ऑयल का डिपिस्टी को करता हूँ ओपन, और सबसे फर्स्ट मैं इंजन ऑयल यहाँ से टेस्टिंग कर रहा हूँ। अभी इंजन ऑयल का डिपिस्टी यहाँ पे ओपन कर लिया, इसको हम अच्छा से क्लीन कर लिया। अब यहाँ पे चलिए गेज को इसके अंदर डालते हैं, सीधे डाल के बाहर निकालना है। तो यहाँ पे देखिए इंजन ऑयल का लेवल परफेक्ट सही है। अगर सीधे इंजन ऑयल का डिपिस्टी डाल के बाहर निकाल रहे हैं, अगर बाइक में 1 लीटर इंजन डाला है तो यहाँ तक जाएगा। अगर 1 लीटर की जगह 900 ml डाला है तो यही गेज आपको यहाँ तक जाएगा। अगर गेज इंजन ऑयल टच नहीं कर रहा है तो आपको समझ जाना है कि इंजन ऑयल कम गया। अगर बाइक धुआं दे रहा है तो उस टाइम इंजन ऑयल कमेगा, तो भी इंजन से इस तरह का नॉइज आएगा झरझर झरझर का। तो अभी देखिए इंजन ऑयल का लेवल परफेक्ट सही है। और कस्टमर का कहना है कि हाल ही फिलहाल में बाइक के अंदर नया इंजन ऑयल डाला था, फिर भी इस तरह का साउंड आ रहा है टाइमिंग चेन से, और ये बाइक चलते चलते अचानक से साउंड आ गया है। जबकि कस्टमर का कहना है कि नया टाइमिंग चेन भी डलवाया था, फिर भी टाइमिंग चेन से 10 रोज में साउंड आ गया। प्रॉब्लम आता है ज्यादातर हीरो का पट इंजन बाइक में, फिर चाहे वो स्प्लेंडर है, चाहे डिलक्स है, CD डिलक्स है, पैशन प्रो है या स्प्लेंडर ओल्ड मॉडल है, इनसे कोई डिफरेंट नहीं। बट पट इंजन में ये टाइमिंग चेन का साउंड बार बार आने का प्रॉब्लम है। चलिए आपको हम डिटेल में शेयर कर रहे हैं। फर्स्ट टाइमिंग चेन तो बाइक के अंदर ब्रांड न्यू है, तो अब आपको यहाँ पे करना क्या, अब देखिए एक 14 mm का बोल्ट मिलेगा जो कि पुश रॉड पंप का बोल्ट है। पुश रॉड पंप कट जाएगा तो भी इंजन में झरझर झरझर का काफी ज्यादा नॉइज आएगा। तो अभी चलिए पुश रॉड पंप को हम खोल के निकालते हैं बाहर। पुश रॉड पंप का बोल्ट ओपन कीजिएगा तो सबसे पहले 14 mm बोल्ट ओपन कीजिएगा तो एक बोल्ट आएगा। उसके जस्ट बाद कुछ इस तरह का आपको स्प्रिंग बाहर निकलेगा। इसके जस्ट बाद एक आपको पुश रॉड पंप देखने को मिलेगा, जो कि ये रहा हमारा पुश रॉड पंप। और ये देखिए पुश रॉड पंप हमारा निकल के आ गया बाहर। ये रहा हमारा पुश रॉड पंप। पुश रॉड पंप के अंदर देखिए गोली लगा है, ये गोली कट के अंदर चला गया। थोड़ा इसको हम क्लीन करके आप लोग को दिखा रहे हैं। रॉड पंप को हम एयर गन से क्लीन किया तो इसका अंदर में जो बॉल लगा है, बॉल बिल्कुल कट के अंदर चला गया है। दूसरा इसके आगे से एक रबर रहता है, तो मुझे लग रहा है कि रबर कट के भाई इंजन के अंदर ही रहेगा, बिल्कुल छोटा सा रबर रहता है। इनसे कोई डिफरेंट नहीं। कई बार ये रबर पुश रॉड पंप बाहर निकाले तो रबर साथ में निकलेगा, कई बार रबर अंदर रह जाता है। फिलहाल एक बार कोशिश करते हैं, इधर से रबर बाहर निकला तो सही, नहीं तो टूटा हुआ भाग अंदर रहेगा, कोई डिफरेंट नहीं। तो अभी इस बाइक के अंदर में पुश रॉड पंप जो है वो नया ऐड करेंगे, और टाइमिंग चेन का साउंड 100% आपको रिमूव करके दिखाएंगे। आप लोग वीडियो मैन तक बने रहिए, क्योंकि नया टाइमिंग चेन डालने के बाद ही टाइमिंग चेन डाला 1 से 2 रोज में दोबारा से कस्टमर का कहना है कि झरझर का साउंड आना स्टार्ट हो गया। तो गाइस देखिए ये है हमारे पास पुश रॉड पंप किट, जो कि हीरो कंपनी का जेन्युइन प्रोडक्ट है, जिसका प्राइस है 119 रुपया। और ये ऊपर में आपको पार्ट नंबर मिल जाएगा, आप चाहे तो पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, और ये पार्ट नंबर से आप किसी भी सर्विस सेंटर में जाकर स्पेयर ले सकते हैं। इसके अंदर देखिए क्या क्या आपको मिलेगा, और किट लेने में आपको काफ़ी बेनिफिट है। कभी भी बोलते हैं कि भाई किट लीजिएगा तो उसमें प्राइस कम लगता है। सबसे फर्स्ट एक आपको पुश रॉड पंप के अंदर में जो एक स्प्रिंग लगता है, बिल्कुल सॉफ्ट एंड स्मूथ आपको एक स्प्रिंग मिल जाएगा। दूसरा आपको पुश रॉड पंप मिल जाएगा जो टाइमिंग चेन को ऑटोमेटिकली टाइट करके रखता है। दोनों में आप गोली का डिफरेंस देख लीजिए, एक का गोली कट करके अंदर चला गया, दूसरा जो ब्रांड न्यू है इसका गोली बिल्कुल आगे है। ये गोली क्या करता है ना, इस तरह से हम टाइट करेंगे तो इस होल होकर के वायल नीचे जाएगा, इस तरह से टाइट होगा। वायल इस एरिया में है तो वायल को जो है गोली ऊपर नहीं जाने देगा, जिससे टाइमिंग चेन को टाइट करके रखेगा। और इसका गोली कट गया था तो वायल का प्रेशर नहीं बन रहा था, जिसकी वजह से टाइमिंग चेन से झरझर का साउंड आ रहा था। इस बार ये रबर इसके साथ ही बाहर निकल जाता है, कई बार ये रबर जो है ना टूट करके अंदर में ही रह जाता है। फिलहाल इसका रबर तो पुराना वाला टूट गया, इनसे कोई डिफरेंट नहीं है। बट ब्रांड न्यू रबर यहाँ पे हम ऐड करेंगे कुछ इस तरह से। देखिए कभी भी ये पार्ट सब डालते हैं तो भाई जेन्युइन डालिए, आफ्टर मार्केट वेंडर वाला प्रोडक्ट यूज नहीं किया, जिससे आपको काफ़ी प्रॉब्लम होगा। अगर पुश रॉड के अंदर, पुश रॉड पंप के अंदर ये रबर ढीला रहेगा तो भी आपका टाइमिंग चेन से साउंड आएगा। तो आप लोग छोटे छोटे पार्ट पे ध्यान नहीं देते और फिर प्रॉब्लम आपको बढ़ जाता है। बोलते हैं कि भाई नया टाइमिंग चेन डाले फिर भी साउंड रिमूव नहीं हो रहा है, पुश रॉड डाल दिए फिर भी साउंड रिमूव नहीं हो रहा है। तो उस टाइम आपके छोटे छोटे प्रोडक्ट पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है। तो अभी चलिए पुश रॉड पंप को यहाँ पे करते हैं। पुश रॉड पंप को हम सेटिंग कर लिए, यहाँ पे परफेक्ट आ गया। दूसरा ये हमारा आ गया स्प्रिंग। तो स्प्रिंग के अंदर एक चीज़ मैं बता रहा हूँ, ऊपर से देखिए ज़्यादा लपेटा हुआ है और उसका लेंथ ज़्यादा है। तो ये आपको अंदर की फेस में रखना है, जिस तरफ से कम लेंथ है वो आपको नीचे में इस बोल्ट के अंदर कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो बोल्ट वाले साइड में डाल के इसको कर देना है आपको अच्छा से टाइट। बोल्ट को हम फाइनल टाइट कर दिए।
अब आपको एक काम और करना है, उसके बाद ही टाइमिंग चेन का साउंड रिमूव हो पाएगा। इसके अंदर से एयर बाहर निकालना पड़ता है। एयर बाहर निकालने के लिए यहाँ पे एक बैग में 10 नंबर का आपको टी रिंच आएगा, बहुत बैग में 8 नंबर का टी रिंच आएगा। फिलहाल इसके अंदर 8 नंबर का टी रिंच आएगा। तो चलिए बोल्ट ढीला करते हैं और बाइक को करते हैं स्टार्ट। वाले बोल्ट को करते हैं हम नीचे से ओपन। 8 mm वाले बोल्ट को ओपन कर दिए। इसके अंदर एक बेंजो वाशर आ जाएगा। अब चलिए बाइक को करते हैं इग्निशन ऑन और करते हैं स्टार्ट। तो स्टार्ट कर लिए। यहाँ से ऑयल हमारा देखिए किस तरह से बाहर आ रहा है। अब चलिए बोल्ट जो 8 mm ओपन किए थे, इस बोल्ट को हम कर देते हैं यहाँ पे टाइट। देखिए जैसे ही बोल्ट को टाइट किया, एयर बाहर निकला, टाइमिंग चेन का साउंड 100% रिमूव हो गया। तो अगर आप लोग की बाइक में टाइमिंग चेन का साउंड से परेशान है तो आप एक बार पुश रॉड पंप को जरूर से भाई रिप्लेस कर ले, नहीं तो कितना भी टाइमिंग चेन डाल लिया तो फिर आपके बाइक में टाइमिंग चेन का साउंड कभी भी रिमूव नहीं होगा। मैं तो बोलता हूँ भाई जब भी बाइक के अंदर नया टाइमिंग चेन डालते हैं तो पुश रॉड पंप आप जरूर से नया डालें। अब आप देख ले इंजन का टाइमिंग चेन से कितना ज़्यादा झरझर का नॉइज आ रहा था। सिर्फ इस बाइक के अंदर 2 पार्ट हमने रिप्लेस किए, एक पुश रॉड का पंप और ये स्प्रिंग, और तीसरा इसके अंदर का रबर डाल है, जो पुराना रबर टूट फूट के साथ अंदर ही रह गया था। कई बार ऐसा होता है कि पुराना रबर इसके अंदर अटक जाएगा तो फिर आपको मैग्नेट असम्बल ओपन करके रबर निकालना पड़ेगा। अगर पुश रॉड पंप डालने के बाद भी साउंड रिमूव नहीं हो रहा है, उस टाइम आप एक बार टाइमिंग चेन को टेस्टिंग कर ले। नया टाइमिंग चेन डालने के बाद भी इतना ज़्यादा साउंड आ रहा था कि साउंड सुनने में इतना खराब लग रहा था, इतना खराब लगा, कस्टमर काफ़ी ज़्यादा डेडिकेट हो गया और हर थाक के हमारे शॉप पे आया था और दोनों पार्ट हमने रिप्लेस किया और साउंड आप देख रहे हैं 100% रिमूव हो गया है। इसी तरह से और भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल पर नहीं तो भाई को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और आपके बाइक में कितना किलोमीटर पे टाइमिंग चेन से साउंड आया, एक बार आप हमें कमेंट करके जरूर से बतलाइएगा। क्या आप भी टाइमिंग चेन के साउंड से परेशान है तो फटाफट से भाई को कमेंट कीजिए। तब तक के लिए इतना ही, तो मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।